बेसन न्यार ले जा रहे हैं। ये हमारी तीसरी गड्डी जा रही है न्यार की, छोटी सी है। बेसन देखो कैसे हल रहा हो आगे पीछे से, बेवडिंग तरह चल रहा हो। बस अब गिरे गया लेके एक आध सेकंड में। देखो देखो ये बेसन चल रहा, देखेंगे अब गड्डी कैसे गिरा हो। और गिरा को बेसन जैसे ये पहले परी है ऐसी गिरा को, अब भी नहीं गिरी बेसन पे। अब बेसन सही करोगे यार। है कि भाई 3 गड्डी, 3 और रह रही है। माटा के चाले बेसन, माटा के चाले रे, चाल रो भाई बेसन चाल रो है मटक मटक। चौथी गड्डी के साथ बेसन मटक मटक चलता हूँ। ये कितन कहीं नहीं मौका पिन गया।